अगली बार छींक रोकने से पहले ये वीडियो जरूर देख लेना। दरअसल जब हमें छींक आती है तो उससे जस्ट पहले हमारी छाती और सर में बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ जाता है ताकि हमारी नाक में मौजूद डस्ट पार्टिकल्स वगैरह इस प्रेशर के साथ बाहर निकल जाए। लेकिन अगर हम छींक रोकने की कोशिश करते हैं तो ये बढ़ा हुआ प्रेशर अंदर ही रह जाता है, जिससे कभी कभार छोटी मोटी परेशानी हो सकती है, जैसे कान के पर्दे फटना, गले में छेद, फेफड़े कोलैप्स होना, आंख और नाक की नसें फटना वगैरह हो सकती है। इसीलिए कभी छींक रोकनी नहीं चाहिए।